कि एमिली के 3 और दोस्त भी हैं। एमिली ने आप सबके लिए एक मैसेज भी दिया है, तो चलो इसे खोलते हैं। ओह वाह दोस्तों, देखें ये कितनी प्यारी है। वाह दोस्तों, ये देखें इसके बाल कितने लंबे, घने और प्यारे। हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? देखिए आज मैं आपके लिए क्या लेकर आई हूँ। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही एक्साइटिंग टॉय लेकर आई हूँ। देखें, इसका नाम एमिली है और ये कितनी प्यारी गुड़िया है। आपको दिख रहा है ये कितनी प्यारी है? आज हम इसको खोलते हैं और इसके फीचर्स देखते हैं। और दोस्तों, आपको पता है कि एमिली के 3 और दोस्त भी हैं। क्या आप उनके नाम जानते हैं? उनके नाम है एमिलिया, मेगन और मिया। दोस्तों, इसका नाम एमिलिया है, ये वाली एमिली है, ये मिया है और ये वाली मेगन है। और दोस्तों, आप जानते हैं एमिली ने आप सबके लिए एक मैसेज भी दिया है। एमिली कहती है कि उसे अपने दोस्तों के साथ बाहर जाना बहुत पसंद है। वो सब स्कूल के बाद बाहर जाते हैं और मिल्क शेक लेते हैं। क्या आपको उसका मिल्क शेक नजर आ रहा है? हाँ, ये रहा उसका मिल्क शेक, ये बहुत यमी है। और फिर वो सब की सब दोस्तें साथ मिलकर पार्क में जाती हैं। और जब कभी बारिश हो रही हो तो वो सिनेमा जाती हैं ताकि वो सारी लेटेस्ट मूवीज पर कैच अप कर सकें। और दोस्तों, आप सब देख सकते हैं कि एमिली के पास एक बहुत बड़ा पॉपकॉर्न का पैकेट भी है। एमिली कहती है कि उसे डायरीज लिखना बहुत पसंद है और वो क्लाइंबिंग और रोलर स्केटिंग भी बहुत पसंद करती है। क्या आप सबको ये चीजें पसंद हैं? तो दोस्तों, क्या आप सब एमिली को खोलने के लिए तैयार हैं? और मैं भी तैयार हूँ, तो चलो इसे खोलते हैं। ओह वाह दोस्तों, देखें ये कितनी प्यारी है और ये खुद से खड़ी भी हो सकती है। इसने एक ब्लू कलर का टी शर्ट पहना है, ब्लू जीन्स पहनी है और ब्लू कलर के प्यारे प्यारे छोटे छोटे शूज भी पहने हैं। और देखें दोस्तों, इसके बाल कितने प्यारे हैं। चलो इसके बाल खोलते हैं। वाह दोस्तों, ये देखें इसके बाल कितने लंबे, घने और प्यारे हैं और कितने बड़े बाल हैं इसके। चलो इसको घुमाते हैं और फिर देखते हैं। ओ दोस्तों, ये कितनी प्यारी गुड़िया है। ये खुले बालों के साथ कितनी अच्छी लग रही है। और दोस्तों, क्या आप इसकी आंखें देख सकते हैं? देखें इसकी आंखें कितनी प्यारी और नीले रंग की हैं। ये कितनी प्यारी है। इसकी आईलैशेस कितने प्यारे हैं और इसके आईब्रोज भी कितने प्यारे हैं और इसके पिंक कलर के लिप्स भी बहुत अच्छे हैं। और दोस्तों, ये खुले बालों के साथ तो बहुत ही प्यारी लग रही है। आप सबका क्या ख्याल है? कितनी प्यारी गुड़िया है ये, मुझे बहुत ही पसंद आई। अरे दोस्तों, मेरे पास एक बहुत ही जबरदस्त आइडिया है। क्योंकि इस गुड़िया के बाल बहुत ही लंबे और घने हैं, तो आप सबका क्या ख्याल है? क्या हमें इसका हेयर स्टाइल बनाना चाहिए? ओके दोस्तों, तो आप सब मेरे साथ ही रहिएगा और कल हम इस गुड़िया के कुछ मुख्तलिफ से हेयर स्टाइल्स बनाएंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, तो जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो आपको फ़ौरन ही नोटिफिकेशन मिल जाए। और दोस्तों, ये मत
भूलिएगा कि कल हम इसके कुछ हेयर स्टाइल बनाएंगे, तो आप मेरे साथ ही रहिएगा। फिर हम कल मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, और वीडियो देखने का थैंक यू।